3, 2, 1. अस्सलामुअलैकुम। आज मैं जा रहा हूँ इस मॉडल की अनबॉक्सिंग की, और ये मैंने वन टेक लेंस से मंगवाया है, और शाहजहां भाई इसके ऑनर हैं, और ये उन्होंने बड़े डिस्काउंट प्राइसेस में ये मुझे कैमरा दिया है, और अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग तो खैर इस कैमरे के साथ जो जो चीज़ें आपको मिलेंगी वो आपके सामने कैमरे में दिखाई जाएंगी, और इसके साथ हर किस्म का माउंट, ख्वा आप उसको हेलमेट के टॉप पे लगाते हैं या हेलमेट के साथ स्ट्रैप के साथ बांधते हैं या इसको डायरेक्ट बाइक पे आप लगाना चाहते हैं, हर किस्म का माउंट इसके अंदर अवेलेबल है। और इसमें जो है वो एक्स्ट्रा माउंट्स वगैरह भी दिए गए हैं, और एक अदद एक्स्ट्रा बैटरी भी इसके अंदर इंक्लूड है, और इसके साथ एक्सटर्नल माइक भी मौजूद है। थैंक यू सो मच शाहजहां भाई। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आबाद रखिए। इन्होंने बड़ा ताउन किया, बड़े अच्छे तरीके से और बड़े डिस्काउंट प्राइसेस पे इन्होंने जो है ना मुझे ये कैमरा भेजा है, और उनका नाम लेना यहाँ पर लाजमी था। तो थैंक यू शाहजहां भाई, और वन लेंस टेक का बहुत बहुत शुक्रिया कि ये सारी चीज़ें मुझे बखैर वाफियत जो है ना और बड़े अच्छे अंदाज से जो है ना मुझे रिसीव हुई हैं। तो अब तक के लिए इतना ही। तो फिर इंशाल्लाह जिस वक्त इसको इस्तेमाल करेंगे, कभी टूर पे जाएंगे, तो आपको इसके साथ मज़ीद मोटो व्लॉगिंग करके दिखाएंगे। शुक्रिया।